सुन मेरे भक्त, अगर दुनिया तुझे तोड़ने में लगी है तो समझ ले तेरा बाबा तुझे और बड़ा बनाने में लगा है। लोग तुझे गिरा सकते हैं, पर जब बाबा का हाथ सिर पर हो तो गिर कर भी तू सबसे ऊंचा उठता है। मत डर उस अंधेरे से जहां सब तुझे अकेला छोड़ गए, क्योंकि वहीं से तेरे शाम की रोशनी शुरू होती है। बस सच्चे दिल से बोल, जय श्री श्याम। देख, बाबा तेरी किस्मत ऐसे पलटेंगे जैसे रात के बाद सूरज निकलता है।